खींचो, इनका फोटो खींचो। ये हमारे टॉयस को लगा रहा है लाइन से और हमसे बोल रहा है कि चाचा हमारी वीडियो बनाओ। देखो हमारे पास है काफ़ी सारे टॉयस जो कि अलग अलग तरह के दिखाई दे रहे हैं। ओ नो, देखो ये काफ़ी सारे टॉयस हैं हमारे पास, इधर रखेंगे और ये टॉयस सारे इकट्ठे कर रहा है। वाओ, इसने उठा लिया स्पाइडरमैन को, इसके हाथ में है स्पाइडरमैन। देखो अब ये इसको चलाने की कोशिश कर रहा है लेकिन इसको पता नहीं है ये चलता कहाँ से है। इसने काफ़ी सारे टॉयस को इकट्ठा कर लिया है और यह खेलने की कोशिश कर रहा है। देखो बच्चों, हमारे पास पड़े यहाँ काफ़ी सारे टॉयस और ये ट्रैक्टर से खेलता हुआ, देखो इसने ट्रैक्टर को कहाँ पहुँचा दिया है। बेटा लेकर आओ, ट्रैक्टर उठा कर लेकर आओ। देखो ये ट्रैक्टर लेने जा चुका है और ये ट्रैक्टर देखो इसने चलाने की कोशिश करता हुआ, और ये ट्रैक्टर को ऐसे ही चलाता है। इधर लेकर आओ, नहीं टूट जाएगा, आराम से लाओ इसको। ये ट्रैक्टर आ चुका है। ये हमारे पास है काफ़ी सारे टॉयस। इधर देखो बच्चों, स्पाइडरमैन हमारा उल्टा पड़ा हुआ, चलो इसको सीधा कर देते हैं। ये देखो स्पाइडरमैन आ चुका है। इधर हमारे काफ़ी सारे टॉयस हैं। ये देखो बच्चों, वाओ, स्पाइडरमैन को हम चला के दिखाएंगे अभी आपको।